स्माइल डे। इलनेस टू वेलनेस, अस्वस्थता से स्वस्थता की ओर। आजकल पॉल्यूशन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से, हमारी लो इम्यूनिटी की वजह से अक्सर कई लोगों को ऐसा देखा है कि जुकाम, सर्दी, खांसी, गले में इन्फेक्शन बहुत बार बार होता है और इसके लिए दवाई खा खा के परेशान हो जाते हैं। तो सुजोग थेरेपी की मदद से हम नेचुरल तरीके से इसे किस तरह ठीक कर सकते हैं, आज हम यही देखेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आप सबको यह बताना चाहता हूं कि आपके बहुत सारे कमेंट्स हमें मिल रहे हैं और आप कमेंट्स में ये भी लिखिए कि जो आप ट्राई कर रहे हैं उसका रिस्पॉन्स, उसका एक्सपीरियंस आप हम सबसे शेयर करें। और साथ ही साथ हमारे दूसरे वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब अभी ही कीजिए। इस ट्रीटमेंट के लिए हमें चाहिए 2 मार्कर पेन, एक ब्लैक कलर का, एक ब्लू कलर का और पेपर सर्जिकल टेप, और साथ में हमें चाहिए पेपर सीड्स जिसे काली मिर्च भी बोलते हैं। अब हमें ये जो ट्रीटमेंट है हमारे अंगूठे में करना है, या पैर के अंगूठे में, या हम लोग हाथ के अंगूठों में भी किसी भी साइड में कर सकते हैं, लेफ्ट या राइट। आप ये देखेंगे कि हमारा जो अंगूठा है हमारे मुंह से, हमारी शक्ल से कितना मेल खाता है, कितनी सिमिलैरिटीज़ है। और जो हमारा सभी के अंगूठों में जो बल्जिंग पार्ट होता है, जो आगे उभरा हुआ पार्ट होता है, वो नाक का पॉइंट है और साथ में उसके ऊपर 2 आँखें और नाक के ठीक नीचे मुंह का एरिया है। अब हमें करना ये है कि हमें सर्दी है तो हमें ब्लैक मार्कर पेन लेके ये जो हमारा नाक का जो पोर्शन है वहां पे ब्लैक डॉट कर देना है। इस तरह से ब्लैक डॉट कर देना है। और खांसी है, सर्दी है, जुकाम है, जिस तरह हमारे गले में इन्फेक्शन है, तो ये हमारा गले का पॉइंट है। तो इसको ब्लू कलर से हमें कलर कर देना है, इस पूरे एरिया को। ये हमारा गले का पॉइंट है। आप ये अपने पैर में भी कर सकते हैं, या मैं अभी दिखा रहा हूं लेफ्ट हैंड में, आप इसे राइट हैंड में भी थंब में कर सकते हैं। ये करने के बाद आपको पेपर सीड इस तरह से लेनी है और अपने नोज के पॉइंट पे इस तरह से चिपका देनी है। नोज के पॉइंट पे, ये देखिए, ये नोज का पॉइंट है। यहां हमने पेपर सीड लगा दी है। अब हमें गले का इन्फेक्शन के लिए ट्रीटमेंट करना है, तो इसी तरह से पेपर सीड आप ले लीजिए और इस तरह से आपको रैंडमली आपको लगा लेना है। और ये जो एरिया है थ्रोट का एरिया है, थ्रोट एरिया में इसे इस तरह से बांध लेना है, इस तरह से बांध लीजिए आप। और इन्हें जब भी वक्त मिले आप इन्हें मसाज करते रहिए, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। एंटी क्लॉकवाइज 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसी तरह जो आपका गले का जो पोर्शन है, जहाँ पे आपने ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च लगाई है, वहाँ पे भी हर एक दाने को पकड़ के, या 2-2 3-3 दानों को पकड़ के उसे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है और उसे मसाज करना है। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे
आपका गले का दर्द, आपकी खांसी, आपकी सर्दी किस तरह से कम होती जाती है, आपको पता लगेगा। इन पॉइंट्स को ये जितने भी जो भी पॉइंट्स हैं, आप कम से कम 8 से 9 घंटे लगा के रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा 24 आवर्स 24 घंटे तक लगा के रखिए। इस ट्रीटमेंट के साथ साथ आपको दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी के गार्गल करने हैं, जिसमें आपको चुटकी भर टर्मरिक यानी कि हल्दी और सॉल्ट नमक डालना है और उसके गार्गल करने हैं। साथ ही साथ आपको 2 से 3 बार स्टीम भी लेनी है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम या गले के इन्फेक्शन में आपको कितनी राहत मिलती है। जिस तरह हम अपने शरीर को चुस्त और तंदुरुस्त रखने के लिए एक्सरसाइज, खेलकूद, डांस, एरोबिक ये सब करते हैं, उसी तरह हमारे दिमाग को तंदुरुस्त रखने के लिए हमें दिन में 15 से 20 मिनट जरूर निकालने चाहिए मेडिटेशन और साधना करने के लिए। इससे आप ये देखेंगे कि आपके विचार कितने पॉजिटिव हो जाते हैं और आपकी सोच कितनी साफ हो जाती है इससे। और इन्हीं पॉजिटिव विचारों को आगे लेते हुए आपको इस चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है और साथ ही करना है स्माइल।